ಶ್ರೀ ಗುರು ಬಸವಲಿಂಗಾಯ ನಮಃ ವಿಶ್ವಗುರು ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರನ್ನು ವಿಶ್ವಜ್ಯೋತಿ ಅಕ್ಕ ಮಹಾದೇವಿಯರವರನ್ನು ಸಕಲ ಶಿವ ಶರಣರನ್ನ ಎನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುತ್ತ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬಸವನಾಡು ಶರಣರ ನಾಡು ಅನುಭವ ಮಂಟಪ ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣದಿಂದ ಈ ಮುಂಜಾನೆಯ ಇಡೀ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಶರಣ ಒಂದು ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರ ವಚನ ನಿಜವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ದೇವರ ಕಲ್ಪನೆಯ ಬಗ್ಗೆ ಅಳಿಯನ ಕಂಡರೆ ನಾಚೆಂಬೇ ಮಗಳೆ ಅಳಿಯನ ಕಂಡರೆ ತೊಲಗೆಂಬೆ ಮಗಳೆ ನಾಚುವಡೆ ಮೊರೆಯಿಲ್ಲ ತೊಲಗುವಡೆ ನೆಲವಿಲ್ಲ ಇವರಿಬ್ಬರಿಗೂ ಇವರಿಬ್ಬರಿಗೂ ಒಬ್ಬ ಗಂಡನಾದ ಬಳಿಕ ಇವರಿಬ್ಬರಿಗೂ ಒಬ್ಬ ಗಂಡನಾದ ಬಳಿಕ ಇನ್ನೆಲ್ಲಿಯೇ ಮೊರೆ ಮೊಗಳೆ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವನೆಂಬ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವನೆಂಬ ಗಂಡನಾದ ಬಳಿಕ मोरे आज भारत देश के अंदर बहुत सारे पढ़े लिखे लोग है महाज्ञानी लोग है, है कथावाचक का कोई कम नहीं आ? दूसरों का जिंदगी का भविष्य बोलता हूँ मैं उनकी आगे कब बोलता हूँ बारिश कब आया वो जब बोलता हूँ तुम्हारा शादी कब होता है तुम्हारे को नौकरी कब लगते है ये सब मैं कब बोलता हूँ बोलकर उधर उत्तर प्रदेश से आया है कर्नाटक तो पूरे देश के अंदर ये कथावाचक बोल के है ना पर्चे निकलते थे चिट्ठी हाँ लोगों को डरा के झूठा भक्त का भक्ति का जो मार्ग दिखा रहा है ना इन लोगों को एक वर्ग के राजकारिणी लोग सपोर्ट कर रहा है इसीलिए देश के अंदर बहुत बड़ा बुरा हाल हो रहा है ये जाना चाहिए ये अच्छा नहीं देश के लिए उनके लिए भी अच्छा नहीं कितने झूठ बोल कर पैसे कमाएँगे हाँ आज नहीं तो कल जाना है ना इस धरती छोड़कर जाने से पहले अच्छा सच्चा काम करके जाओ बसवा कल्याण के महात्मा बसवण्णा जी प्राइम मिनिस्टर थे ना प्रधानमंत्री थे ना उन्होंने भी अनुभव मंडप स्थापन करके मेहनत करने वालों लोगों को कितना उन्होंने गले लगा लिए कितना सच्चाई का मार्ग बताया तो इस वचन क्या सिखाता है हमारे को जैसे कि शादी हो गई जोरु मर्द नया नया शादी हो गए जोड़ी हो गए उन लोगों को कितना अच्छा ज्ञान देता था कोई वचन अगर शादी होने के बाद में जब लड़की शादी होकर मर्द के घर से अपना माँ बाप के घर को आता समझो फिर एक दिन वो उनका दामद और अड़िया तन थे कि करेले के बर्तन अड़या तन हेडते ही जोरो को बुलाने को आता है पहली बार समझो जब वो थोड़ा शर्म करते हैं ना थोड़ा कन्नड दगे होता नाच को रहे रहे वाले वाले ना नाच गोलताड़े के अब्दरदे अल्लाह उदाहरण को देवर तोरसा दिलवाड़ा पा दिलवाड़े हनाते अंदर ही बाबा भगवान अंदर है बाहर मानव निर्मित जितने भी देश के अंदर बना है ना ये पूरे देश के लोगों को अज्ञानता में रख कर उनको मानसिक बीमारी बनाकर उनसे पैसे लूट कर हमेशा के लिए गुलाम बना के रख लेने का ये बहुत बड़ा षड्यंत्र दिख रहा है महात्मा बसवन्नाथ जी का अनुभव मंडप स्थापित दुनिया का फर्स्ट पार्लियामेंट का वचन का किताब पढ़ने के बाद में हमको सच्चाई मालूम हो रहा है हम कितना भी गलती करते होंगे लेकिन सच्चाई तो पाठ पढ़ाना पड़ेगा ना जब थोड़ा थोड़ा हम भी छोड़ सकते गलती करने का तो अड़ी है कंडरे ना चंबे मगड़े तो माँ क्या बोलती है अपनी बेटी को देखो तुम्हारा मर्द आ रहा है जाओ जाओ कमरे में आ रहे ना, रहे। ऐसा बोलते है ना हम भी देखे अड़ी है न कंडरे तोले गे जाओ अंदर जाके बैठो तुम्हारा मर्द आ रहा है ऐसा बोलते हैं ना तो किधर भी कौन सा कमरे में गए तो भी क्या हुआ वो दीवार होता है सिर्फ लेकिन अंदर का मालिक को कौन सा है छुपाते अंदर का आगे क्या बोलते है ना चुबड़े मोरे शर्म कितना भी करो उसको छुपा नहीं सकते तुम जितने भी शर्म करे तो अंदर का मालिक को क्या मालूम छोता है तो नेला नला तो लगो बड़े नेला ना अब कहाँ तक जाएंगे वो कमरे में जाएंगे उसके बाद में दीवार रहता फिर उधर से कहाँ जाएंगे अंदर ही से ना ना ಶ ಸೃಷ್ಟಿ ಕಾಲಿಕೆ ರಾತ್ರಿ ಇವರ ಇಬ್ಬರಿಗೂ ಒಬ್ಬ ಗಂಡನಾದ ಬಳಿಕ ಇಷ್ಟ ಲಿಂಗ ಛಾತಿ ಬಾನ್ ಇಬ್ಬರಿಗೂ ಒಬ್ಬ ಗಂಡನಾದ ಬಳಿಕ ಇಲ್ಲಿಯೇ ಮೊರೆ ಮಗಳೇ आगे क्या बोलते है कूडल संगम देवन बंडनादिकाडल संगम देवन ये लिंगायत धर्म का लाछन है ब्रह्मांड का लांछन है सृष्टि का मालिक इस स्वरूप में दुनिया में है दोनों भी छाती पे इष्ट लिंग बांधकर दोनों भी ईमानदारी से अंदर का मन को साफ रख लेकर शुद्धि रख लेकर और ज़िंदगी में उन्होंने जोरू मरद सच्चाई के साथ चले तो पूरा उनका लाइफ एकदम बेहतरीन लाइफ होता है आजकल कितने शादी हो रहे डाइवर्स हो रहे एक दूसरे को धोखा दे रहे हैं जोरू मरद को धोखा दे रहा है मरद जोरू को धोखा दे रहा है बहुत सारे हम वीडियो देखते हैं ये सारे देश के अंदर अब भगवान के स्थल है ना कितने भी देश के अंदर हा? अभी मैं रोज़ रोज़ वीडियो देख रहा हूँ भगवान के इधर केदारनाथ पे इधर वो बहुत सारे हैं ना इधर धर्मस्थल बोल रहे हैं इधर इधर सब तरफ किधर भी जा रहे हैं तो ईमानदार होकर उन्होंने सच्चाई का काम कर रहे हैं क्या कितने लोग कर रहे हैं आत्म साक्षी से कितने लोग जिंदगी जी रहे उल्टा भ्रष्टाचार बढ़ रहा है देश के अंदर भ्रष्टाचार बढ़ रहा है और कितने तो सौ से ज़्यादा लोगों का जान मारे कहते भगवान के एरिया में अगर भगवान है तो ऐसा काम क्यों होता है वह वहां पर तो मैं ये वचन क्यों बोल रहा हूँ असली भगवान ये शरीर ही एक बहुत बड़ा मंदिर है इसीलिए बसवनाथ जी क्या कहते हैं? कोई लाल कपड़ा वाले काला कपड़े वाले दाढ़ी छोड़े रुद्राक्ष गुरु नहीं है निम्मा अरिवे निमगे गुरु निम्मा देहवे निमगे देवस्थान काय कवे कैलाश अगर दुनिया में कोई तो एक जगह है बोले सो बोले तो सेवन हंड्रेड सेवेंटी शरणों एक लाख छहान्नवे हजार लोग एक ही साथ एक ही भगवान को मानकर और ये बहुत बड़ा बगर पिल्लर का मंदिर इसको मानकर चले सब जमीन एक है बोले तो बसवा कल्याण है बसवा कल्याण बस इस बसवा कल्याण का इतिहास अब शरणों का वचन तेईस भाषा में मिलता है जो भी अपने स्वार्थ के लिए बुरे लोगों को फंसा रहे भगवान के नाम पे ये छोड़ दो तुम्हारे लिए भी अच्छा नहीं है देश के लिए भी अच्छा नहीं है ये बहुत बहुत बड़ा बुरा हाल हो रहा है देश के अंदर भगवान के नाम पे, तो ये ज्योतिष ये शास्त्र पंचांग पुराण बोलने वाले ये पूरे लोग अपना अपना बड़ेपना का एक ು ಎದ್ರೆ ತೊ ಹಾಗೆ ಕೆ ಅವ್ರ ಕನ್ನಡವೇ ಬಲ್ತವ್ನು ಕಳ್ಳ ಗುರು ಸುಳ್ಳು ಶಿಷ್ಯರು ಕೂಡಿ ದೇಶಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹಾಳು ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಕಂಡು ಬರ್ತಾ ಇದೆ ಶರಣರ ವಚನಗಳನ್ನು ಓದಿದ ಬಳಿಕ ಈ ಕೆಲಸ ನಿಲ್ಲಲಿ ದೇವರು ನಿಮಗೆ ಒಳ್ಳೆಯ ಬುದ್ಧಿ ಕೊಡಲಿ ಕೊಡಲಿ ಮತ್ತು ನೀವು ಕೂಡ ಈ ಶರಣರ ತತ್ವ ಹೇಳಿದ್ರು ಕೂಡ ನಿಮಗೆ ಜನ ನಂಬುತ್ತಾರೆ ನಿಮಗೆ ಮತ್ತೆ ಏನು ಬೇಕಾದರೂ ಸಿಗುತ್ತದೆ ಆದರೆ ಸತ್ಯದ ಮಾರ್ಗವನ್ನು ಜನ ಮನೆಗೆ ಮುಟ್ಟಿಸುವ ಕಾರ್ಯ ಮಾಡಿರಿ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಗ್ರಾಮ ಪಟ್ಟಣಗಳಲ್ಲಿ ಅನುಭವ ಮಂಟಪಗಳು ಬಸವ ಮಂಟಪಗಳು ಸರ್ಕಾರ ವತಿಯಿಂದ ಮಾಡಲಿ ಆವಾಗ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಎಲ್ಲರ ಪ್ರಗತಿ ಆಗಲು ಸಾಧ್ಯವಿದೆ ಸಾಧ್ಯವಿದೆ ಎಂದು ಹೇಳುತ್ತಾ ಆನಂತರ ಒಂದೇ ಮಾತು ಹೇಳ್ತೀನಿ ಈ ತತ್ವ ಹಿಡಿದುಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಕ್ಕಂಥವ್ರನ್ನು ದಿನ ಅವರು ತನ್ನ ಒಳಗೆ ಇರತಕ್ಕಂಥ ದೇವನ ಜೊತೆ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡಿದರೆ ನಿಜಕ್ಕೂ ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನ ಜೊತೆ ದರ್ಶನ ಪಡೆದ ಹಾಗೆ ಆಗುತ್ತದೆ ಆ ಮೂಲಕ ಯಾವುದೇ ಟೆನ್ಷನ್ ಬರೋದಿಲ್ಲ ಬಿ ಪಿ ಬರೋದಿಲ್ಲ ಶುಗರ್ ಇಲ್ಲ ಹಾರ್ಟ್ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಇವುಗಳ ರೋಗಗಳು ಕೂಡ ನಾವು ನೀವು ತಪ್ಪಿಸಿಕೊಂಡು ಎಷ್ಟು ದಿವಸ ಉಳಿತೀವಿ ಅಷ್ಟು ದಿವಸ ಆರೋಗ್ಯವಂತರನ್ನಾಗಿ ಉಳಿಯಲು ಬದುಕಲು ಬರುತ್ತದೆ ಬರುತ್ತದೆ ಎಂದು ಹೇಳುತ್ತಾ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಇಂತಹ ಶರಣರ ವಚನ ಇದು ಬಸವಣ್ಣನ ವಚನ ಇದೆ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರೂ ಸರಿ ಎನಿಸಿದರೆ ಸತ್ಯವೆನಿಸಿದರೆ ಲೈಕ್ ಮಾಡಿರಿ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿರಿ ಎಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಎಷ್ಟು ಬಳ ಎಲ್ಲರನ್ನು ವಿಡಿಯೋ ಕಳಿಸಿಕೊಟ್ಟರೆ ನಿಮಗೆ ಭಾಳ ದೊಡ್ಡ ಪುಣ್ಯ ಸಿಗುತ್ತದೆ ಭಾಳ ದೊಡ್ಡ ನಿಮಗೆ ಒಳ್ಳೆ ಕಾರ್ಯ ಆಗುತ್ತದೆ ಅಂತೇಳಿ ನಾನು ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಹೇಳುತ್ತಾ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ನಾಡು ಶರಣಾದ ನಾಡು ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣದ ಅನುಭವ ಇಂದ ಸರ್ವರಿಗೂ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಒಂದು ನೂರ ಐವತ್ತು ಕೋಟಿ ಜನರಿಗೆ ಇಂಥ ವಿಚಾರ ತಲುಪಲ್ಲಿ ಎಂದು ವಿನಂತಿಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಬಾಗಿದ ತಲೆ ಮುಗಿದ ಕೈಯಿಂದ ಶರಣು